नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम अल्लाह ताला पर ऐसा तवक्कुल करना शुरू कर दो जिस तरह अल्लाह पर तवक्कुल करने का हक है, द वे ही डिजर्व्स टू बी ट्रस्टेड, इफ यू स्टार्ट ट्रस्टिंग अल्लाह द वे ही डिजर्व्स टू बी ट्रस्टेड, तो आपने फरमाया लरुज़िक़्तुम कमा तुरज़क़ु तैर, तो तुम्हें इस तरीके से रिस्क अता किया जाएगा जिस तरीके से परिंदों को रिस्क अता किया जाता है। और आपने फरमाया तुम देखते नहीं हो तग़दू खिमासन व तरूह बिताना, कि वो सुबह सुबह निकलते हैं, खाली पेट होता है, उनको कुछ पता नहीं हमें रिस्क कहाँ से मिले।